الحمد لله الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما زاغ البصر وما طغى صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم برادران اہل سنت قابل احترام بزرگوں دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حصول برکت کے لیے آئیے مراد مل کر انتہائی ادب احترام اور خلوص و محبت کے ساتھ عقائد عالم نور مجسم سرور کائنات ارواح محفوظہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں جھن جھن کر بابا کے بلند درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا پڑھیں اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دوائیہ و عافیت الابدان و شفائیہ و نور الابصار و ضیائیہ وعلى آله وصحبه وسلم تسليما دائما ابدا اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ہمیں بے شمار نعمتیں اور خاص طور پر دنیا اور آخرت کے اعتبار سے کچھ خاص مرتبے حاصل ہوئے ہیں. ایک تو سب سے بڑا مرتبہ امت مصطفیٰ ہونے کا ہے. ساری امتوں میں سب سے افضل سب سے اشرف امت مصطفیٰ ہے, تو ہمیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایک بہت بڑا انعام ہے. یہ جان کر آپ کو مزید خوشی ہوگی کہ کئی انبیاء کرام علیہ السلام نے حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی امت میں ہونے کی آرزو اور تمنا کی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق تو مشہور روایت ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متعلق بھی مشہور روایت ہے کہ آپ نے یہ تمنا کی تھی کہ اے اللہ, اے باری تعالیٰ, مجھے بھی تیرے حبیب کی امت میں بنا. تو اللہ کے حبیب ہمارے آقا حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی وسلم کی امت کو ایک بڑا شرف حاصل ہے, فضیلت حاصل ہے. قرآن پاک میں بھی اللہ تعالی نے یوں ارشاد فرمایا, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم سب سے بہتر امت ہو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کنتم خیر امہ, سب سے بہتر امت ہو جو لوگوں کے لیے ظاہر کی گئی. تأمرون بالمعروف, کہ تم بھلائی کا حکم دیتے ہو, وتنہون عن المنکر, اور برائی سے روکتے ہو. ایک صفت خاص بیان کی گئی. تو حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی امت کو خیر امت کہا گیا. خیر امت کا مطلب سب سے بہتر امت ہے. اور ایک جگہ امت وسط بھی فرمایا, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. تمہیں درمیانی امت بنائی گئی کہ تم دوسری امتوں کے لیے گواہ بن جاؤ. الغرض, اللہ کے حبیب سرور کائنات صلی اللہ تعالی وسلم کی امت سے ہونے کا یہ شرف, یہ ہمارے لیے بہت بڑا انعام ہے. اس انعام پر ہم جس قدر فخر محسوس کریں, خوشی محسوس کریں, کم ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے اور عظیم نعمتیں عطا فرمائیں, انہیں میں سے ایک بڑی نعمت پنج وقتہ نماز بھی ہے, جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کو اپنے قرب خاص میں بلا کر معراج کی شب یہ تحفہ عطا فرمایا. نماز کا تحفہ کہاں دیا گیا ہے؟
जमीन पर नहीं बल्कि अर्श-ए-आज़म पर। अपने कुर्ब खास में बुलाकर अल्लाह ताला ने नमाजों का तोहफा अता फरमाया। अगर गौर किया जाए तो जितने भी अहकाम और फराइज हमारे लिए आए हैं वो जमीन पर आए। आप गौर कीजिए कि अल्लाह के हबीब सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अल्लाह का पैगाम पहुंचा, वही इलाही आई, रमजान के रोजे का हुक्म आया तो अल्लाह के नबी जमीन पर है, रोजे फर्ज किए गए, ज़कात फर्ज हुई, ये हुक्म जमीन पर आया, हज़रत जिब्रील लेकर क्या है, हज फर्ज हुआ जमीन पर, लेकिन नमाज की फर्जियत का मामला आया तो अल्लाह ने अपने करीब बुलाया, कुर्ब खास में बुलाया और वहां यह तोहफा अता किया गया। शब मेराज के मुतालिक जितनी रिवायात हैं और वो भी हदीस पाक में जो मोतबर मुस्तनद रिवायात हैं, उन मोतबर मुस्तनद रिवायात की रोशनी में अल्लाह के हबीब सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रब के हुजूर हाजिर हुए और अर्ज़ मारूज फरमाया, उसके बाद अल्लाह ताला ने 50 नमाजों का तोहफा अता फरमाया। ये आपकी उम्मत के लिए 50 नमाजें हैं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 50 नमाजों का तोहफा लेकर वापस आए और जब आने लगे तो हजरत सैयदना मूसा अलैहि नबीना व अलैहि सलाम से मुलाकात हुई। हजरत मूसा अलैहि सलाम जो अल्लाह के नबी हैं, पैगंबर हैं, कलीमुल्लाह हैं, मुलाकात हुई तो अर्ज करने लगे, ऐ अल्लाह के हबीब, ये आपकी उम्मत के लिए बहुत गिरा है, दुश्वार है, आप वापस जाइए, इसमें कुछ कम करा लीजिए। यहां रुक करके एक बात अर्ज करना चाहता हूं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ये कैसे एहसास हुआ, क्योंकि अभी हुजूर की उम्मत पर पूरा हुक्म आया नहीं और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, अर्ज कर रहे हैं कि आपकी उम्मत के लिए दुश्वार है, गिरा है, भारी है। तो इसमें एक जवाब तो यह हो सकता है क्योंकि आपने अपनी उम्मत का जो हाल देखा, क्योंकि उनकी उम्मत के लिए जो अहकाम आए वो भी अमल करने में बड़ी कोताह थी, उनकी उम्मत अल्लाह के हुक्म पर अमल करने में बड़ी कोताह थी, बहुत ज़्यादा नाफरमानी में मुबतला होते थे। तो इस एतबार से कयास करते हुए हो सकता है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को एहसास हुआ कि हुजूर की उम्मत में भी कहीं ऐसा ना हो कि भारी हो जाए। दूसरी बात यह है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को असल उम्मत मुस्तफ़ा के लिए कम कराना मकसूद नहीं था, बल्कि जिन आँखों ने रब का दीदार किया है उन्हें बार बार देखना था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ये जानते थे कि अल्लाह के हबीब अल्लाह की बारगाह में जाएंगे तो अल्लाह तबारक तआला इसमें से कम फरमाएगा। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सफारिश पर अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए, रब की बारगाह में हाजिर हुए तो 50 में से 5 कम कर दी गई। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अब 45 आप ले जाइए। तो फिर 45 नमाजें लेकर के वापस आए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि कितनी माफ़ हुई? बोले 5 माफ़ हुई। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, अल्लाह के हबीब फिर जाइए, इसमें से और कम कराइए, ये भी दुश्वार है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर तशरीफ ले गए अल्लाह की बारगाह में और फिर 5 कम हुई, वापस आए 40 नमाजें रह गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर अर्ज किया कि ये भी दुश्वार है और कम करा लीजिए। तो हुजूर फिर गए अल्लाह की बारगाह में, फिर 5 कम हुई। इस तरह 5 5 5 कम होती रही, 45 माफ हो गई, सिर्फ 5 रह गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सफारिश पर रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 मरतबा गए। कितनी मरतबा? 9 मरतबा गए। अब यहां दीदार की जो बात है, अल्लाह के दीदार का जो मसला है, रुयत बारी का मसला, ये बाज उलमा में इख्तलाफी है, वरना अक्सर का इस बात पर इत्तेफाक है कि रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रब का दीदार फरमाया अपनी आंखों से। कुरान में अल्लाह तबारक तआला ने ये इरशाद फरमाया, मा ज़ागल बसरु वमा तगा, आंखों ने धोखा नहीं खाया, न वो भटकी,
यानी जब रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का दीदार किया तो आंखों को धोखा नहीं हुआ, बल्कि दिल इस बात की तस्दीक कर रहा है कि आपने रब का ही दीदार किया है। यहां मा ज़ग़ल बसरु व मा तग़ा की तफसीर में अक्सर मुफस्सिरीन इकराम ने यह वाज़ह किया है और हजरत सय्यदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस पाक की सनद के साथ रिवायत पेश करके इसकी तायीद पेश फरमाई। हजरत इकरमा जो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के खास शागिर्द हैं, वो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछते हैं कि रब का दीदार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है, तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबी रसूल हैं, मुफस्सिर कुरान फरमाते हैं हाँ मेरे आका ने कई बार दीदार किया है, बार बार दीदार किया है। कहीं पर मर्रतैन का लफ्ज आया ही नहीं, दो बार अल्लाह का दीदार किया, सिर्फ दो बार नहीं बल्कि यहां मर्रतैन से कई बार दीदार किया है। उससे मुराद फिर आपने ये हदीस नकल की कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सफारिश पर जो बार बार जाते रहे, नौ मरतबा गए तो कई मरतबा दीदार हुआ, तो ये दीदार इलाही का मामला बिल्कुल बरहक है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसकी तायीद फरमाई है। मिश्कात शरह मिश्कात मिरातुल मनाजिर में भी इसकी तस्दीक मौजूद है और हजरत सैयदना शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह जो इल्मे हदीस के बड़े माहिर बुजुर्ग आलिम दीन गुजरे हैं, उन्होंने भी वजाहत के साथ तायीद के साथ तस्दीक के साथ बयान फरमाया है कि हाँ रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का दीदार किया है। सहाबा इकराम इस बात पर मुत्तफिक हैं। तो ये तो मसला बिल्कुल वाज़ह है कि अल्लाह के हबीब सरदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रब का दीदार किया है। अब किस तरह से दीदार किया, क्या कैफियत थी, उसको बयान नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तो वाज़ह फरमाया कि मैंने अल्लाह ताला का दीदार किया है, मगर वो कैफियत को बयान नहीं कर सकते, उसका इजहार नहीं किया जा सकता कि क्या कैफियत थी, इसलिए कि जैसे ही कैफियत बयान करेंगे तो कहीं ना कहीं जिस्म साबित होगा और ये इस्लामी अकीदा है कि अल्लाह ताला जिस्म जिस्मानियात से पाक है। अल्लाह ताला के लिए जिस्म मानना भी ये खिलाफ अकीदा इस्लामी है, इसलिए कैफियत नहीं बयान की जा सकती हो। हाँ अल्लाह का दीदार किया है, रब का दीदार हुआ है। तो यहां पर मेराज की शब जब सरकारी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में जा रहे हैं और रब का दीदार भी हो रहा है और वापस आ रहे हैं और इधर पांच पांच नमाजें मुआफ भी हो रही हैं। अब इस सिलसिले में चंद अहम निकात हैं, इन पर अगर आप गौर करें तो मकाम मुस्तफ़ा का इल्म हासिल हो जाए कि अल्लाह ताला के नज़दीक हमारे आका हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम मर्तबा कितना है। आज इस बात को समझने की कोशिश की जाए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो हम मोहब्बत करते हैं और इस कदर अकीदत रखते हैं, एहतराम करते हैं, ताजीम करते हैं, सब कुछ मानते हैं, उसकी वजह क्या है, इसलिए कि अल्लाह ताला के नज़दीक सारी कायनात में सबसे ज्यादा महबूब हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। अल्लाह ताला ने सबसे ज्यादा मोहब्बत फरमाई है तो वो रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हमारे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। उसका अंदाज आप इस रिवायत में भी देख सकते हैं और कई मकामात हैं, लेकिन सिर्फ एक मकाम को आज मैं जिक्र कर रहा हूं, चूंकि अभी कल की जो शब आज की जो शब गुजरी है वो शब मेराज है। मैंने तफसीली वाकया और वाकयात मेराज को कल शब बयान किया था, अर्ज किया था कि आगे का कुछ हिस्सा जुमा में अर्ज करूंगा, तो वो मेराज का जो अगला हिस्सा जो कल मैंने बयान किया था उसका आखिरी हिस्सा, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब की बारगाह में हाजिर हुए, दीदार किया और 50 नमाजों का तोहफा लेकर के तशरीफ लाए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सफारिश करते रहे और हुजूर जाते रहे। पहली मरतबा जब गए थे तो अल्लाह ताला के बुलाने पर गए थे, अल्लाह ताला ने खुद बुलाया था, हजरत जिब्रील आए थे लेने के लिए। और इधर जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सफारिश कर रहे हैं तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जा रहे हैं, खुद जा रहे हैं, गोया रब की बारगाह में आपके लिए पूरी इजाजत है कि जब चाहें आप आ जाएं, जब चाहें आप आ जाएं। इसलिए आला हजरत इमाम इश्क मोहब्बत पुकारे थे, कसर दना तक किसकी रसाई, जाते ये हैं आते हुए,
قصر دنا تک یعنی اللہ کی بارگاہ تک خاص اس قرب خاص میں کوئی حاضر کوئی نہ جا سکا، یہاں تک کہ حضرت جبریل امین علیہ السلام جو اللہ کی بارگاہ سے وحی لانے کے لیے مقرر ہیں، حضرت جبریل بھی اس مقام تک نہ پہنچ سکے جہاں تک مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ سکے۔ حضرت جبریل سدرۃ المنتہا پر رک گئے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے اور رب کی بارگاہ میں پہنچے۔ یہی سے یہ ظاہر ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا عظیم مقام عطا فرمایا ہے، بہت اونچا درجہ عطا فرمایا ہے، بڑی عظیم شان عطا فرمائی ہے۔ مجھے حیرت ہوتی ہے ان کلمہ پڑھنے والوں پر جو حضور کا کلمہ تو پڑھتے اور شان گھٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ رسول کائنات صلی اللہ تعالی وسلم کی شان کو گھٹانے کے لیے طرح طرح کے الفاظ اپناتے ہیں، ہیلے بہانے اور ایسے ایسے معاملات کو لا کر کے شان مصطفیٰ کو گھٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ حیرت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ جب ان کے مقام و مرتبے کو بڑھا رہا ہے تو تم کو کیا حق پہنچتا ہے کہ حضور کی شان گھٹائیں؟ شان مصطفیٰ کو گھٹا کر کے تمہارا نہ ایمان سلامت رہے گا، نہ تمہارا یہ ایمان کی کوئی خوشبو محسوس ہو سکتی ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جو مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہے اسی کو ماننا ہی ایمان ہے۔ اگر ایمان کی سلامتی چاہتے ہو تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو ایمان جو شان اور جو مرتبہ عطا فرمایا اس مرتبے کو مان لو۔ عجیب بات ہے کہ آج دنیا کی ہر قوم یعنی اسلام کے ماننے والوں کے علاوہ جو دوسرے مذاہب کے ماننے والے ہیں، ہر قوم اور ہر مذہب کے ماننے والوں میں کوئی نہ کوئی ایک پیشوا مقتدا ہوتا ہے، وہ اپنے پیشوا اپنے مقتدا اپنے دھرم گرو کو جھوٹی روایات یا جھوٹے جھوٹے معاملات لے کر کے اتنی شان بڑھا دیتے ہیں کہ وہ عقیدت ان کی پوری پختہ ہو جاتی ہے، مگر افسوس ہے مسلمان کہلانے والے چند لوگوں پر کہ اللہ نے جب شان رسالہ شان مصطفیٰ کو بڑھایا ہے اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ ہماری طرف سے نہیں ہے کہ جو لوگ یہ دھوکہ دینے کے لیے کہتے ہیں کہ علماء نے اس طرح سے بیان کر کے وہ شان بڑھائی ہے، معاذ اللہ رب العالمین، علماء کی کیا حیثیت ہے؟ علماء کو بڑھانے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے کو بڑھایا ہے۔ ربی شاہ فرماتا ہے ورفعنا لک ذکرک، آپ کے لیے آپ کے ذکر کو ہم نے بلند کر دیا، آپ کے چرچے کو ہم نے بلند کر دیا ہے، آپ کے مقام و مرتبے کو بلند کر دیا ہے۔ لفظ رفع یعنی بلند کرنا، یہاں سے آپ کو اس بات کا اظہار ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے نام کو آپ کے چرچے کو آپ کے ذکر کو اتنا بلند فرما دیا کہ اس عظیم مقام تک پہنچا دیا جہاں تک کسی کی رسائی نہیں ہے، جہاں تک کوئی نہیں پہنچ سکا ہے۔ اب آپ دیکھیے اسی منظر کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیں جو احادیث کریمہ میں ہے، میں یہ منظر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جب 50 نمازیں آپ کی امت کے لیے فرض قرار دی تو پھر حضور کو یہ اختیار کیوں ہے کہ اس میں سے کم کرائیں؟ اگر وہاں پر کوئی مقام و مرتبہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے 50 نمازیں ہی فرض ہو گئی ہوتی تو پھر حضور کو یہ کہہ دینا چاہیے تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، اب میرے جانے سے کیا ہوگا، اللہ نے تو 50 نمازیں فرض کرا دیا، اب میں کچھ نہیں کر سکتا۔ بلکہ حضور بھی جانتے ہیں کہ رب مجھ پر مہربان ہے، اللہ تعالیٰ میری امت پر مہربان ہے، اسی لیے حضور گئے اور پانچ پانچ معاف ہوتی رہی۔ اب یہ بھی دیکھیے اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے، یہ ہم سب مسلمانوں کا عقیدہ ہے، عقیدہ ہے عالم الغیب ہے، اللہ تعالیٰ غیب کا جاننے والا ہے، عالم الغیب یعنی ہر چیز کا علم اللہ کو ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ کو اس بات کا علم ہے کہ میں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو 50 نمازوں کا تحفہ دوں گا اور یہ جائیں گے موسیٰ ان کے لیے موسیٰ سفارش کریں گے تو پھر ان کو واپس آنا پڑے گا، تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی 5 کیوں نہیں عطا فرمائے؟ اللہ کو علم غیب ہے کہ یہ پھر واپس آئیں گے 5 معاف کرنا پڑے گا یا 45 معاف کرنا پڑے گا، یا سب پہلے ہی 5 دے دیا جائے، اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی 5 کیوں نہیں عطا فرمایا؟ یہ قابل غور مقام ہے، اس پر اگر غور کیا جائے تو مقام حبیب کا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ بھی یہ چاہتا ہے کہ میرے حبیب بار بار آتے رہے، میرے حبیب بار بار آتے رہے۔ اسی لیے ایک بار جب آئے تو پہلے ہی 45 ڈائریکٹ معاف نہیں فرمایا بلکہ 5 5 معاف کیا،
पांच कम कर दी जा रही है, पचास में से पांच कम हुई पैंतालीस रह गई, पैंतालीस में से पांच कम कर दी गई चालीस रह गई, चालीस में से पांच कम कर दी गई पैंतीस रह गई। इस तरह पांच पांच कम करना ये इस बात की दलील है कि रब खुद चाहता है कि मेरे हबीब बार बार आते रहे। ये बात बिल्कुल वाजे और जाहिर है और इसके लिए कोई दलील देने की जरूरत नहीं है। कॉमन सेंस अगर है, यानी आम अकल इंसानी भी है तो इंसान समझ सकता है। और ये भी आप अंदाज देखिए कि एक इंसान का मामला ऐसा है कि अगर कोई उससे बहुत ज्यादा करीबी हो, बहुत ज्यादा कोई अगर उसका महबूब हो, अगर एक बार दो बार तीन बार मांगे तो वो दे देता है, लेकिन बार बार अगर मांगे तो झुंझला जाता है। ये इंसानी मिजाज की बात कर रहा हूं, ये बशरी तकाजा ये है कि जैसे आपका बेटा जो आपका बहुत नूरे नजर है, लखते जिगर है, बहुत ज्यादा आप अपने बेटे को चाहते हैं, बेटा आके कहता अब्बा पैसे दे दो, आपने दे दिया, फिर आकर के कहता अब्बा पैसे दे दो, आपने फिर दे दिया, फिर आके कहता अब्बा पैसे दे दो, अगर बार बार मांग रहा है तो आप झूला जाएंगे, कहते क्या बार बार मांग रहा है, जा बार बार मत मांग। तो अल्लाह के हबीब सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा देखो और रब तबारक तआला की शान देखो। हबीबे खुदा एक बार नहीं, दो बार नहीं, नौ मर्तबा गए। अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि ए मेरे रसूल आप बार बार क्यों आ रहे हैं, जाइए जो हमने फर्ज कर दिया चले जाए, बल्कि रब का करम यह है कि जितने बार हुजूर गए अल्लाह ने माफ फरमाया। पांच जब रह गई तो उस वक्त अल्लाह तबारक तआला ने इशारा फरमाया ए मेरे हबीब आपके लिए आपकी आपकी आपके वसीले से, मूसा अलैहि सलाम के वसीले से 45 तो माफ हो गई है, लेकिन आपकी उम्मत पांच पड़ेगी, हम 50 का सवाब अता करेंगे। ये भी अल्लाह का करम है अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर कि 50 तो हमने माफ कर, 50 तो हमने फर्ज कर दी थी और उसमें से 45 तो माफ हो गई है, लेकिन आपकी उम्मत पांच अगर पढ़ेगी तो हम 50 का सवाब अता करेंगे। इसलिए कि जो हमने फैसला किया है वो 50 नमाजों का फैसला है और आपके वसीले से 45 माफ हो गई। अब आप जरा सोचिए कि अगर पूरी 50 नमाजें पढ़ना होती एक दिन में कितना मुश्किल होता। आज पांच नमाजें लोगों को पढ़ना भारी हो गया है माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। हालांकि मोमिन की शान यह है कि उसके लिए नमाज भारी ना हो, बल्कि नमाज उसके दिल की और उसके रूह की ग़िज़ा बन जाए, क्योंकि ये नमाज अल्लाह की एक बड़ी प्यारी इबादत है। अल्लाह तबारक तआला ने इस नमाज का, इस नमाज के तोहफे को अपने करीब बुला करके अता फरमाया है। तो इसीलिए सारे उलमा बुज़ुर्गाने दीन फरमाते हैं नमाज अफजल इबादत है, यानी सारी इबादतों में सबसे अफजल नमाज है। सारी इबादतों में, यानी जितनी भी इबादत अल्लाह के लिए की जा सकती है, उन सारी इबादतों में सबसे अफजल इबादत नमाज है। तो नमाज अल्लाह तबारक तआला की एक अजीम इबादत है, इसीलिए अल्लाह ताला ने क़ुर्बे खास में बुला करके अता फरमाया और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम मर्तबे को भी जाहिर फरमा दिया कि मैंने अपने हबीब को यह मकाम अता फरमाया, ये इज्जत अता फरमाई कि मेरी बारगाह में वो जितनी बार आना चाहें आ सकते हैं। ये रब का करम है, वो करीम जाने, वो रहीम जाने कि कैसे अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर करम फरमाया है। यहां से एक और बात अर्ज करना चाहूंगा, इसी मैं मेराज के वाक़े में शबे मेराज में नमाज के तोहफे के हवाले से एक बहुत अहम बात यहां पे ये समझ में आ रही है। अगर अक्ल वाले हों तो बहुत जल्दी बात समझ जाएंगे, वरना ना अक्लों को समझाना तो बहुत मुश्किल है। आप जरा ये मुझे बताइए कि अल्लाह ताला ने 50 नमाजें जब फर्ज करार दी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर के आए तो किससे मुलाकात हुई? हजरत मूसा अलैहि सलाम से। तो हजरत मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि आपकी उम्मत के लिए भारी है, आप जाइए। तो हुजूर गए और 45 माफ हुई है। तो अब यहां से ये बात जाहिर हो रही है कि नमाज जो 50 वक्त की हमारे लिए फर्ज हुई थी, हजरत मूसा अलैहि सलाम की सफारिश और उनके वसीले से 45 माफ हो गई। हजरत मूसा अलैहि सलाम वसीला बन गए, हजरत मूसा अलैहि सलाम वसीला बन गए अल्लाह की बारगाह में, अल्लाह की बारगाह में 50 से 45 को माफ कराने के लिए। ये तो रब जानता है, इसीलिए यहां हम ये कहते हैं कि अल्लाह तबारक तआला की बारगाह में हमारे लिए नबी वसीला है। जब नमाज के लिए हजरत मूसा अलैहि सलाम वसीला बन गए तो और बहुत सारे मामलात में हमारे आका खुद अल्लाह की बारगाह में वसीला है। लिहाजा जो लोग मुतलक वसीले का इनकार करते हैं वो भी गुमराहियत के दलदल में हैं।
वो भी झूठी दलीलें पेश करके अपने लिए कोई मुआफ़त करा की राह निकालते हैं। हालांकि हकीकत यह है कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों तक बेशुमार नियामतें और इनामात अता फरमाने के लिए अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे बड़ा वसीला बना दिया है। इसीलिए आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सही बुखारी शरीफ की हदीस बड़ी मोतबर और मशहूर सही हदीस है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वल्लाहु युती इन्नमा अना कासिल, अल्लाह अता फरमाता है और मैं ही तकसीम करता हूँ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकसीम करने वाले हैं, कासिम नेमत हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में वसीला है। लिहाजा नमाज के इस अजीम तोहफे के हवाले से फिर ये आपकी ज़हनी बेदारी के लिए और समाजी बेदारी के लिए ये बात अर्ज करना चाहूँगा कि शब मेराज नमाज का तोहफा मिला और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाजों का तोहफा लेकर के तशरीफ लाए और ये हमारे लिए 5 वक्त की नमाजें अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत ही खास इनाम है। पिछली उम्मतों को जो नमाजें दी गई थी, यानी हमसे जो पहली उम्मतें रहीं उनको भी नमाज दी गई है, लेकिन 5 वक्त की नमाजें उनके लिए नहीं थी। किसी उम्मत के लिए जोहर की नमाज रही, किसी के लिए असर की रही, किसी के लिए मगरिब, किसी के लिए फज्र, किसी के लिए इशा, इस तरह से मखसूस एक एक वक्त की दी गई थी। लेकिन उम्मत मुस्तफ़ा को अल्लाह ताला ने 5 वक्त की नमाजें अता फरमाई, फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा, ये 5ों वक्त की नमाजें हर मुसलमान आकिल बालिग मर्द औरत पर फर्ज है। लिहाजा इन नमाजों की अदायगी की हमें हमेशा कोशिश करना है, बल्कि पूरी तैयारी में रहना है कि हमारी 1 वक्त की भी नमाज कजा ना होने पाए। अगर ये हम तैयारी में रहते हैं तो वाकई ये नमाज की मोहब्बत हमें अल्लाह से भी करीब कर देगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी करीब कर देगी। इसीलिए सरकारे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन, नमाज मोमिनों की मेराज है। हुजूर की मेराज तो है कि अल्लाह की बारगाह तक पहुंचे, रब की बारगाह तक पहुंचे, कुर्बे खास में पहुंचे। अल्लाह ने खास इनाम अता फरमाया अपने कुर्बे खास में बुलाकर, तो नमाज जैसा अजीम तोहफा जब रब कदीर ने अता फरमाया तो हुजूर की मेराज यह है कि खुदावंद कुद्दूस तक पहुंचे, और गुलाम मुस्तफा की मेराज यह है कि वो नमाज पढ़े और जब नमाज की हालत में सजदे की हालत में पहुंच जाता है तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा फरमाते हैं, मेरा उम्मती अल्लाह का बंदा नमाज की हालत में जब सजदे में जाता है तो अल्लाह से सबसे ज्यादा करीब हो जाता है। तो इसीलिए हुजूर ने फरमाया कि नमाज मोमिनों की मेराज है। तो नमाज जब मोमिनों की मेराज है या हमारी मेराज का एक बेहतर जरिया है, तो नमाज से तो हमें बेपनाह मोहब्बत होनी चाहिए, नमाज से उल्फत होनी चाहिए, नमाज से हमारा गहरा ताल्लुक होना चाहिए। यह नहीं कि जब दिल में आया पढ़ लिए और जब दिल में आया नहीं पढ़े, ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि होना ही चाहिए। दूसरे काम छूट जाए चल जाएगा, लेकिन नमाज न छूटे। नमाज के साथ हमारा ताल्लुक इतना गहरा हो जाए, इतना गहरा हो जाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, हाफिज़ू अला सलावाति वस्सलातिल वुस्ता, नमाजों की हिफाजत करो और खास तौर पर दरमियानी नमाज, नमाजों की हिफाजत करो। अल्लाह ताला के इस फरमान वाली शान की रोशनी में मैं आम पैगाम देना चाहता हूँ, सारे मुसलमान इस बात पर यकीन रखें कि अल्लाह तबारक तआला की पसंदीदा इबादत नमाज है। नमाज को छोड़ करके हम दूसरे कुछ मुस्तहबात में अगर पड़ गए तो इन मुस्तहबात, यानी मुस्तहब का मतलब ऐसे काम, ऐसे उमूर कि जिनका करना सवाब है, न करने से कोई गुनाह नहीं है। बहुत सारे मुस्तहबात जिसकी हम बड़ी पाबंदी के साथ जिसको अदा करते रहते हैं, लेकिन फर्ज नमाज की अहमियत को नहीं समझते हैं। लिहाजा मैं ये गुजारिश करूंगा कि फर्ज नमाज की अहमियत को समझो, और बल्कि सबसे ज्यादा फर्ज फराइज में, यानी फर्ज इबादतों में सबसे ज्यादा नमाज को अहमियत दी जाए, नमाज को ज्यादा अहमियत दी जाए। ये इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि हालात कितने बदतर होने के बावजूद अभी भी कई ऐसे मुसलमान हैं जिनको नमाज का शौक अभी भी नहीं हो सका। हालांकि अभी जब लॉकडाउन हुआ था, हमने देखा कितने लोग बेकरार थे, बेचैन थे कि हमको नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में जाने का मौका मिल जाए,
कोई इधर दरवाजे से घुसने की कोशिश कर रहे हैं, कोई उधर से आने की कोशिश कर रहे हैं, एहसास हुआ होगा कि नमाज के लिए मस्जिद में आने का जिनको शौक है, वाकई अगर मस्जिद के दरवाजे बंद हो जाते हैं तो उन्हें कितनी तकलीफ होती है। ये वाकई एक मोमिन की शान यह है कि नमाज से उसे गहरी मोहब्बत हो जाए, नमाज से उसका ताल्लुक गहरा हो जाए, नमाज छोड़ने का दिल ही ना करे, बल्कि अगर छूट रही है तो उसे गम महसूस हो। आपको मालूम होना चाहिए सहाबा कराम का हाल यही था कि अगर एक वक्त वो नमाज उनकी किसी वजह से छूट जाती, जबकि जानबूझ करके नहीं बल्कि गफलत में या किसी वजह से छूट गई, तो वो रो करके अल्लाह की बारगाह में माफी मांगते कि अल्लाह मुझे माफ फरमा, मुझे मेरी नमाज रह गई। हजरत सैयदना अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक वक्त की नमाज फज्र की नमाज रह गई तो आपने दिन भर अल्लाह की बारगाह में रो रो करके माफी मांगी, अल्लाह मुझे माफ फरमा मेरी नमाज रह गई। आज कितने ऐसे लोग हैं जिनकी पांचों वक्त की नमाजें जाती हैं, नमाजें छोड़ बैठे हैं, उन्हें एहसास तक नहीं होता और फिर भी बिल्कुल ही सीना तान करके अल्लाह की जमीन पर अकड़ करके चलते हैं। उन्हें मालूम होना चाहिए कि नमाजें छोड़ करके अल्लाह की जमीन पर अकड़ करके चलने वालों, जरा इस बात का एहसास करो, एक दिन इसी जमीन के नीचे जाना है, मरना है, फिर कब्र में दफन किए जाएंगे, मालूम है कब्र में क्या होगा। हुजूर फरमाते हैं बेनमाजी को कब्र ऐसे दबाती है कि उसकी इधर की पसली उधर हो जाएगी और वो तराहता होगा, मगर कब्र में उसके लिए कोई गमगुसार नहीं होगा। इसलिए हुजूर फरमाते हैं जो नमाज का आदि हो जाता है, जिसके दिल में नमाज की मोहब्बत है, नमाजों की हिफाजत करता है, यही नमाज कब्र में नूर बनकर के आ जाएगी, कब्र में रोशनी बनकर के आ जाएगी। अब उसे कब्र में अंधेरा महसूस नहीं होगा, कब्र की तारीकी का डर नहीं होगा, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला उस नमाज को उसके लिए नूर और हुज्जत बना देगा। जा तूने नमाज की इतनी पाबंदी की है, लिहाजा अब कब्र में यही नमाज नूर और रोशनी बनकर के आ जाएगी, कब्र में उसके लिए उन्स और मोहब्बत का समा होगा। इसलिए मेरे भाई अर्ज करना चाहूंगा कि नमाज का एहतमाम करें, खासतौर पर अपने घर वालों को भी ताकीद करें कि बहुत सारी खवातीन माँ बहने आज की बच्चियां इतनी आजाद और इतनी आवारा हो गई हैं कि उन्हें नमाज के बारे में अगर कहा जाए, जो बूढ़ी औरतें, जो उम्र दराज औरतें, जो नमाज की पाबंद हैं, आजकल की बच्चियों को नमाज की ताकीद करती है तो उन्हें हंसी आती है, मजाक उड़ाती है। उन्हें मालूम होना चाहिए आज का तुम्हारा हुस्न कब्र के कीड़े खा जाएंगे, कब्र के अंदर दाखिल होने के बाद, तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारे चेहरे का हुस्न बाकी नहीं रहेगा, तुम्हारे हेयर स्टाइल बाकी नहीं रहेंगे, तुम्हारे लिबास बाकी नहीं रहेंगे, तुम्हारा सारा लिबास उतार लिया जाएगा, कफन का कपड़ा होगा, तुम्हारे सब मेकअप के सामान दुनिया में रह जाएंगे। लिहाजा आज की बच्चियों को यह सबक दिया जाए, मरना है कब्र में जाना है, लिहाजा नमाज छोड़ करके अपनी आखिरत को बर्बाद न करो, बल्कि नमाज की पाबंदी करके अल्लाह की रजा हासिल करो। आज की खवातीन के लिए खुसूसियत के साथ अपनी बच्चियों के लिए मैं ये पैगाम देना चाहता हूं, किनकी जिंदगी को तुमने देख करके सबक हासिल करना शुरू किया है। हजरत खातून जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा की जिंदगी देखो, वो खातून जन्नत जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादी है, कि जिनके बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा फरमाते हैं मेरी बेटी फातिमा जन्नती औरतों की सरदार है, उसके बावजूद फातिमा खातून जन्नत का हाल यह है एक वक्त की नमाज नहीं छोड़ती है, नमाज कजा नहीं होती है, फराइज को अदा करने के बाद भी, अपने शोहर और बच्चों की खिदमत करने के बाद भी, रात के वक्त मुसल्ले पर जब सर रखती है, जब आप नमाज के लिए खड़ी हो जाती है, एक सजदे में पूरी रात खत्म हो जाती है, रब की बारगाह में अर्ज करती है मेरे मौला तूने इतनी छोटी रात बना दी है कि मैं पूरी नमाज भी नहीं पढ़ पा रही हूं, इतनी लंबी रात कर दे कि फातिमा दिल खोल करके तेरी इबादत कर सके। आज की लड़कियां, आज की औरतें सिर्फ और सिर्फ टीवी सीरियल देखने में रात के 2 बजे तक बेशक बेदारी कर लेती है, मगर 10 मिनट के लिए नमाज पढ़ने का टाइम उन्हें नहीं है। मैं उन्हें बेदार करना चाहता हूं, जरा होश में आओ, ये टीवी सीरियल तुम्हारे काम नहीं आएगा, ये फिल्में तुम्हारे काम नहीं आएंगी, ये हीरोइन की जिंदगी तुम्हारे काम नहीं आएगी, लिहाजा तुम्हें दुनिया में और आखिरत में कामयाबी का अगर जरिया है तो अल्लाह ताला के अहकाम पर अमल करना ही है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया वमन युति अल्लाह व रसूलहु फकद फाज फौजन अजीमा, जिसने अल्लाह और रसूल की इताअत कर ली, फरमाबरदारी कर ली, वही सबसे बड़ा कामयाब।
उसके लिए बड़ी कामयाबी है। आज इस बुरे और खतरनाक माहौल में भी हम अगर बेदार ना हुए तो फिर आने वाला वक्त इससे भी ज्यादा खतरनाक हो सकता है, जबकि हम फिर हालात के बिगड़ते देख रहे हैं। खबरें ऐसी आ रही है कि हालात फिर बिगड़ रहे हैं, कहीं वही लॉकडाउन का फिर माहौल न बन जाए। इसलिए आओ, फिर अल्लाह की बारगाह में आओ, रब की बारगाह में आ जाओ। मैं तो यकीन के साथ कहूंगा, अगर हमारे सारे घर में सब नमाजी बन जाएं तो इंशाल्लाह कोई वबा यहां पर नहीं आएगी, सारी वबाई बीमारियां दूर हो जाएंगी। अल्लाह ताला करम फरमाएगा। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है, अल्लाह ताला हम सब पर फजल करम फरमाए और तमाम गुनाहों बुराइयों से अल्लाह हमें महफूज रखे। खास तौर पर पंच वक्त नमाज बाजमात अदा करने की अल्लाह हमें तौफीक नसीब फरमाए और ईमान पर जिंदा रखे। अल्लाह हमें ईमान ही पर खात्मा नसीब फरमाए। वाफ़ी दादा रबीन वमा अलीना।